अगर आपके चूजे अचानक गोल गोल घूमने लगते हैं, सिर टेढ़ा रखते हैं या संतुलन खो देते हैं, तो ये क्रेजी चिक की समस्या हो सकती है। ये अक्सर विटामिन ई और सेलेनियम की कमी से होता है। इसमें चूजे का दिमाग और नर्वस सिस्टम प्रभावित हो जाता है। लक्षण क्या है? गोल गोल घूमना, सिर टेढ़ा रखना, ठीक से खड़े ना हो पाना। बचाव क्या है? फीड में विटामिन ई और सेलेनियम सप्लीमेंट दें। अच्छी क्वालिटी का प्रीमिक्स इस्तेमाल करें। याद रखिए, सही पोषण ही सबसे बड़ा बचाव है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और किसान भाइयों के साथ शेयर करें।